नैन्सी ने कह दिया कि अब ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं। मित्रों नमस्कार। अर्पण जी हमारे बहुत पुराने मित्र हैं और उनका ये जो फेसबुक मंच है जन सुलभ पुस्तकालय, इसने कई अनूठे कार्यक्रम किए और एक ख़ास तरह से देखने में ये आया है कि इसमें एक जनतांत्रिकता है और वे नए से नए लोगों को आमंत्रित करने में हिचकते नहीं हैं। आज का जो विषय उन्होंने दिया है उसका नाम मैंने तो ढाई आखर दिया था, पर उन्होंने अपनी तरह से इसे प्रेम कविताओं का कार्यक्रम बना दिया है। तो मुझसे आग्रह ये है कि मैं कुछ कविताएं सुनाऊं, कुछ बातचीत करूं। तो मेरे पास ढाई आखर से ज़्यादा कुछ है नहीं, और जहाँ तक रचना प्रक्रिया की बात है इसके ऊपर तो हमेशा बात होती रहती है। हम लोग अपनी बात इस ढाई आखर से ही शुरू करते हैं। आपको याद है कबीर की बड़ी मशहूर पंक्तियां हैं, वो पंक्तियां क्लासिक्स हो गई हैं। मैं उन पंक्तियों को आप के सामने प्रस्तुत करते हुए अपनी बात शुरू करता हूं। पढ़ी पढ़ी के पत्थर भया, लिख लिख भया जू ईंट, कहे कबीरा प्रेम की लगी ना एक ही छींट, पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सुपंडित होए। इन पंक्तियों को आप हजारों बार सुन चुके हैं। इनकी एक व्याख्या दार्शनिक है और सरल शब्दों में कहें तो प्रेम तमाम बाहरी आचार विचारों से दूर है, परे है। कबीर के हिसाब से प्रेम ही साध्य है और प्रेम तमाम धर्म ग्रंथों से ऊपर है, संस्कारों से परे है। जितनी भी बातें साधु महात्मा ऋषि मुनि कहते आए हैं ये उनकी पकड़ से भी दूर है। कबीर सीधी सरल भाषा में इसे एक तरह की लगन कहते हैं, और कबीर की लगन कहे कबीर भरम सब भागा कहकर उससे भी आप परिचित हैं। तो प्रेम की ये जो लीला है वो कबीर के यहां भी है। उसे अनुभव करते हुए वे कह चुके हैं, ऋतु फागुन नियरानी हो, ऋतु फागुन नियरानी हो, कोई पियासे मिलावे। वे प्रेम को अकत कहानी भी कहते हैं। और मित्रों, समूचे भारतीय वाङ्मय में आदिकाल से लेकर आज तक, यानी कि भक्तिकाल, रीतिकाल, छायावाद, उत्तर छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, यहां तक आते आते आप हिंदी साहित्य में प्रेम के अनेक रूपों से परिचित होते हैं। प्रेम की अनेकों कहानियां भी हैं, और जब ऋतुराज वसंत आया हो तो प्रेम का सबसे गहरा संबंध इस ऋतु से माना जाता है। साहित्य में दरअसल ये जो धारा है प्रेम की, ये कभी टूटी नहीं। ये एक अबाध परंपरा की तरह है और कवियों ने प्रेम को कई रूपों में देखा। हाल की बात कहें तो आधुनिक काल यानी 20वीं शताब्दी से अभी तक 21वीं शताब्दी तक का जो साहित्य है उसमें भी प्रेम के अनेक रूप हैं। उनको सिर्फ प्रेमी प्रेमिका के प्रेम में ही नहीं बांधा जा सकता, उसमें समूची सृष्टि है, जीव जंतु हैं, वनस्पतियां हैं, सबके अपने अपने प्रेम हैं। और अगर ये प्रेम का व्यापार इस सृष्टि में ना हो तो जिसे हम पुनर्जन्म कहते हैं या जिसे हम जीवन का आगे बढ़ना कहते हैं,
वो मनुष्य के संदर्भ में हो या पशु पक्षियों के संदर्भ में हो, वो सब प्रेम से उपजते हैं और प्रेम से ही इष्ट सृष्टि का विकास करते हैं। महाकवि निराला के यहां गीतिका में से भरपूर रूप से देखा जा सकता है। वे स्त्री का मानवीकरण प्रकृति में करते हैं और इस प्रेम की अभिव्यक्ति कुछ इस तरह से करते हैं। उन्होंने गजलें भी लिखी हैं, तो आइए पहले उनकी गजलों के कुछ टुकड़े सुन लें। दुनिया के शायरों की किताबों में जो आई, दुनिया के शायरों की किताबों में जो आई, उस युवती को सिंगार दिए जा रहा हूं मैं। उर्दू साहित्य के बारे में आप जानते हैं और दुनिया के तमाम साहित्य के बारे में जानते हैं। जो युवती है, जो स्त्री है, वो प्रेम के केंद्र में है। आगे वे कहते हैं कि आंखें वे देखी हैं जब से, आंखें वे देखी हैं जब से, और नहीं कुछ देखा तब से। ये निराला कह रहे हैं। और वो ये भी कहते हैं कि निगाह तुम्हारी थी, निगाह तुम्हारी थी, दिल जिससे बेकरार हुआ। अगर आपको याद हो तो डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी ने एक बहुत सुंदर लेख लिखा था निराला की काव्य नायिका के आंखों के वर्णन पर। और आंखों के वर्णन में निराला के यहां जो पंक्तियां आती हैं वो बहुत ही सेंसुअस हैं और प्रेम को जगाने वाली हैं। जैसे निद्रालस वंकिम विशाल नेत्र, निद्रालस बंकिम विशाल नेत्र, चकित चितवन मदमाती पलकें बंद, अलस हुई कुछ नीची चितवन। तो आंखों के अलावा देह के भी जो वर्णन उनके यहां आते हैं, उन वर्णनों को जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि क्या ये वे ही निराला हैं जिनके बारे में हम सोचते रहे हैं। लेकिन बंधु, प्रेम एक ऐसी चीज है कि वो किसी के भी जीवन में बहुत अपरिहार्य है। निराला की एक कविता है, नैनों के डोरे लाल गुलाब भरे। पहले इनकी पंक्तियां सुन लें, फिर हम आगे बात करेंगे। प्रियकर कठिन उरोज परसकस, कसक मसक गई चोली, एक वसन रह गई मंद हंस, अधर दशन अनबोली। मधुर ऋतुराज मधुर अदमों की, मधुर ऋतुराज मधुर अधरों की, पी मधु सुदबुद खोली, खुले अलक मुंद गए पलक दल, श्रम सुख की हद होली, बनी रति की छवि भोली। तो ये निराला है, उनका भी ऋतुराज वसंत होता था, ये हमें मानना चाहिए। और बसंत ऐन्द्रिकता का जागरण काल है। यह प्रेम प्याला को पीने का समय कहा गया है, सारे अवगुंठनों को तोड़ने का काल, मधुपान का समय। निराला के बारे में प्रसिद्ध आलोचक धनंजय वर्मा ने कहा है कि नई हिंदी कविता को मानव जीवन के अधिक निकट और मांसल बनाने का काम ये गीत करते हैं। यानी कि गीतिका के जितने भी गीत हैं, उन गीतों में आपको ये तत्व प्रकृति में मानवीकरण करता हुआ मिलेगा। निराला के गीत दैहिक संयोग के रूपक हैं। संयोग श्रृंगार की कोमलता, सेंसुअसनेस और मांसल उपमाओं से निराला की कविताएं परिपूर्ण हैं। और मित्रों, प्रेम में संयोग भर नहीं होता, वियोग भी होता है, और इसीलिए संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार कहा जाता है। मुक्तिबोध से आप परिचित हैं, मार्क्सवादी कवि हैं,
यथार्थवादी लेखन किया है, लेकिन प्रेम के रूप मुक्तिबोध के यहां भी हैं। उन्होंने लिखा है कि आज भावना का मेला है, आज भावना का मेला है, मेरे यौवन की खेला में अथ वसंत को बुला रहा, क्यों इस इति पतझर की वेला में। तो ये मुक्तिबोध लिख रहे हैं, और चूंकि वो यथार्थवादी कवि हैं, संयोग के अलावा वेदना में भी वे प्रेम देखते हैं, तो उन्होंने कहा है कि वेदना का कवि बनूं मैं, वेदना का कवि बनूं मैं, कल्पना का मृदु चितेरा। तो वे कल्पना के मृदु चितेरे भी हैं और वेदना के कवि भी हैं, और वेदना प्रेम से भी उपजती है। शमशेर को हम जानते हैं मित्रों, जिन्हें कवियों का कवि कहा गया है। उन्होंने कई गजलें लिखी हैं, तो मैं उनकी गजल का भी एक टुकड़ा आपको सुना देता हूं। उस आस्था तक हमको बहारों में ले चलो, उस आस्था तक हमको बहारों में ले चलो, जिस पर कोई शहीद हुआ शबाब में। तो ये शमशेर कह रहे हैं, और उनकी वो कविता तो बड़ी मशहूर है, जिसके नाम से उनकी किताब का शीर्षक भी है, चुका भी हूं नहीं, चुका भी हूं नहीं, कहां किया मैंने प्रेम, चुका भी हूं नहीं, कहां किया मैंने प्रेम, अभी जब करूंगा प्रेम, पिघल उठेंगे युगों के भूधर, उफन उठेंगे सात सागर, किंतु मैं मौन आज, कहां सजे मैंने साज अभी। तो मित्रों, बसंत के इस मौसम में आप लगभग, या कहें कि अधिकांश कवियों में बसंत का वर्णन देखते हैं। अब इधर तो वो कम हो गया, नागार्जुन तक भी बहुत था, केदारनाथ अग्रवाल तक था, यानी उत्तर छायावाद तक सीधे सीधे हम प्रकृति और प्रेम की बात बसंत के माध्यम से करते थे। केदारनाथ अग्रवाल, उनकी याद आती है। इन्होंने इस मौसम पर, यानी कि बसंत पर, संयोग भाव में या संयोग श्रृंगार में लिखा, हवा हूं हवा, मैं बसंती हवा हूं, वहीं जो सभी प्राणियों को मिला प्रेम आसव, जिलाए हुए हूं हवा मैं बसंती हवा हूं। उन्होंने वियोग श्रृंगार में भी लिखा, ब्याही फिर भी अनब्याही है, ब्याही फिर भी अनब्याही है, पति ने छुआ, काम ना आई मान मनोती, कोई एक दुआ, आंखें भर भर झरझर मेघ चुआ, देही ने विदेह हुआ। तो वियोग में भी केदार जी प्रेम को देखते हैं। और एक और उदाहरण, हे मेरी तुम बिना तुम्हारे जलता है दीपक मेरा, हे मेरी तुम बिना तुम्हारे जलता तो है दीपक मेरा, लेकिन ऐसे जैसे आंसू की यमुना पर छोटा सा खद्योत चमकता। इस तरह बसंत संयोग से वियोग का भी रूपक है, लेकिन इसी ढाई आखर के प्रेम में ये दुनिया समाई हुई है। बिना इसके ये जीवन संभव नहीं है। किसी से राग हुआ, प्रेम हुआ, विराग हुआ, तब भी प्रेम है। प्रेम में प्रेम है तो प्रेम में क्लेश भी है, मुस्कुराहट है तो आंसू भी हैं। प्रेम नींद को सजाता है तो उसे उजाड़ भी देता है। अजीब महिमा है इस प्रेम की। हर कोई इसके इंतजार में है, कोई मिलन के इंतजार में है, तो कोई पाने मनाने के इंतजार में है, तो कोई जिसने खो दिया है वो पुनः प्रेम में लौटने के इंतजार में है। तो इस तरह से एक ये छोटी सी गुफ्तगू मैंने आपसे की, जिसमें बसंत भी है और प्रेम भी है। अर्पण कुमार जी ने कहा कि इस बसंत के बहाने
मैं आपको कुछ कविताएं भी सुनाऊं, यानी कि अपने ढाई अक्षर आपके सामने रखूं। तो मित्रों, जैसा मैंने कहा कि ये जो प्रेम है वो प्रकृति में भी है, और पशु पक्षियों के प्रेम है, वनस्पतियों के प्रेम है। तो मैं दो एक चित्र पहले प्रकृति से सुनाता हूं, और ये प्रेम में काम समय के चित्र हैं, बिना उसके कुछ संभव नहीं है, जिसको हम इधर अंग्रेजी में कहते हैं कि ये मैटिंग सीजन है। तो कह सकते हैं कि ये मैटिंग सीजन की कविताएं हैं। पहली कविता का शीर्षक है देखता हूं स्वप्न। पंखों वाले कीड़ों के दुर्लभ उत्सव को देखा मैंने अंडमान के सघन वनों में, विचित्र से किंतु देखने में सुंदर, और ऐसे भी कि आश्चर्य बहुत। कितना अद्भुत है कि देखता हूं जब पंखों से कोरियोग्राफ होती नृत्य रचनाएं, अपनी श्रृंगिकाओं को एक लय में बाएं से दाएं और दाएं से बाएं घुमाना, एक साथ कई नर और मादाएं, ऐसी सामूहिक नृत्य मुद्राएं, एक साथ कई नर और मादाएं, ऐसी सामूहिक नृत्य मुद्राएं, मानो वहां भी कोई उदय शंकर नृत्य सम्राट नृत्य में उड़ते हुए ऊपर, नृत्य में उड़ते हुए ऊपर, जैसे समागम में समाधिस्थ। आकाश उनका काम गुंजार में डूबा, कामत कीट उताड़ों में शामिल है। आकाश उनका काम गुंजार में डूबा, कामत कीट उड़ानों में शामिल है। जैसे गाता हूं उनके अनुवाद हवाओं में, और पवित्र होता हूं इंद्रधनुषों के रंगों में। मैं नहीं जानता क्या कुछ उमड़ता है भीतर, सिवाय इसके कि मैं करता हूं साथ साथ नृत्य। मैं उनकी ही तरह देखता हूं स्वप्न, उन संततियों का जो जन्म लेंगी अब आने वाले मौसम में। शुरू होंगे नए उत्सव कि बचे हैं वन, बची हैं प्रकृति की अनुपम रचनाएं, कि बचा है जल आसमान में। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो प्रकृति है और प्रकृति में जो जीव जंतु हैं, उनका अपना भी प्रेम है, उनका भी अपना बसंत है, उनका अपना भी समय है। और इस मौसम में तो तरह तरह के प्रेम के दृश्य हमारे नजरों में आते हैं। एक दूसरी कविता है प्रेम में चिरलीन। आपने देखा होगा जब बारिश का पहला झला आता है तो दीमकों को उड़ते हुए देखा होगा आपने। प्रेम में चिरलीन इतने कि कब टूटे पंख उद्दाम आवेग में, पता नहीं दीमकों को। प्रेम में चिरलीन इतने कि कब टूटे पंख उद्दाम आवेग में, पता नहीं दीमकों को। पता उन पंखों को भी कहां जो धरती पर गिरकर कांप रहे, पता उन पंखों को भी कहां जो धरती पर गिरकर कांप रहे। जुड़ा होने का विश्वास फिर भी इतना अधिक, जुड़ा होने का विश्वास फिर भी इतना अधिक कि उड़ने के स्वप्न में अब भी जैसे सिहरन जीवन की। मृत्यु के ऐन सम्मुख, मृत्यु के ऐन सम्मुख जीवन का यह विलक्षण गान, जीवन का यह विलक्षण गान। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये जो कविताएं हैं, इन कविताओं में कुछ अलग है। हम सामान्य तौर पर जिस तरह से कविताओं के बारे में सोचते हैं, और एक पद तो बहुत चर्चित है, देह गेय की कविता। बहरहाल इस कविता का शीर्षक है मधुसूर्य, और ये 12 सिंगा के प्रेम के बारे में। बचते हुए दौड़ते बचाए सिर अपना, और अब फूट पड़ना चाहते हैं अनुभव से बाहर। जुगत
सबरी सब निरुपाय एकदम, अलहदा मदराग में बेइंतहा अधैर्य। उद्विग्नता इस कदर कि करा उठे पेड़ की कटीली देह तक छलक पड़ता था जरा सी रगड़ से रक्त। अब अनथक रगड़ रहे बेकाबू, धाराएं फूटती कहीं धरती को भिगोती रोज। निष्फक्री के आनंद में धाराएं फूट कहीं धरती को भिगोती रोज। निष्फिक्री के आनंद में अभिनंदन इतना कि फूट पड़े श्रृंग बनते अनुपम शिरस्त्राण। अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त है। अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त है। निर्द्वंद ढूंढते झुंडों में बढ़ रहा है बेकाबूपन। अलमस्ती में डूबा मतकाल का मुहूर्त है। निर्द्वंद घूमते झुंडों में बढ़ रहा है बेकाबूपन और बिखर रहा है पत्थरों, पत्तों, चट्टानों पर रक्ताब। डूबा हूं मैं मतकाल के निनादों में, डूबा हूं मैं मतकाल के निनादों में कि मुझ तक आ रही है गंध, कि मुझ में जाग रहा है राग, कि मैं दौड़ रहा हूं अपने से बाहर, कि मुझ में ऊग रहे हैं श्रृंग, कि मुझ में दौड़ रहा है बारह सिंगा। तो इस तरह आप मित्रों देखेंगे कि ये जो प्रकृति है ये प्रेम के बगैर इसका कोई अस्तित्व नहीं है। और प्रेम जितना शाश्वत है उतना कुछ और नहीं। हमारे सभी कालजयी ग्रंथ जो हैं वो प्रेम पर टिके हुए हैं। प्रेम का एक रूप करुणा भी होता है। बहरहाल अब मैं कुछ इधर की कविताएं सुनाता हूं। ये एक लंबी श्रृंखला की कविताएं हैं, तो उसमें से कुछ हिस्से। त्वचा की सूक्ष्म कोशिकाओं में जो प्यार है, त्वचा की सूक्ष्म कोशिकाओं में जो प्यार है वो जीवन के उत्स से है। मैं पार करके आया हूं अनगिनत जन्मों को तुम्हारे लिए। मैं पार करके आया हूं अनगिनत जन्मों को तुम्हारे लिए। और ये जो त्वचा है उन भावों के साथ है जो सदियों के बदलते समयों में भी नहीं बदली। और ये जो त्वचा है उन भावों के साथ है जो सदियों के बदलते समयों में भी नहीं बदली। जन्म जन्मांतर से हूं, अनुभव करो। जन्म जन्मांतर से हूं, अनुभव करो। जैसा मैं कर रहा हूं तुम्हें, जैसा मैं कर रहा हूं तुम्हें। दूसरी कविता है, अंतरिक्ष के आंगन में देखो उगे हैं तुम्हारे मन के चांद फूल। अंतरिक्ष के आंगन में देखो उगे हैं तुम्हारे मन के चांद फूल। महक रही तुम्हारी कोशिकाओं की कस्तूरी। तुम अपने को मत देखो, तुम अपने को मत देखो अजनबी की तरह। ये तुम हो जिधर बही आ रही है आकाश गंगा, जिधर बही आ रही है आकाश गंगा। वह एक पिछले जाड़े की शाम थी कोहरे में लिपटी हुई। वह एक पिछले जाड़े की शाम थी कोहरे में लिपटी हुई। और खून था कि बर्फ हुआ जाता था, और खून था कि बर्फ हुआ जाता था। हम दूर दूर तक ठिठुरते हिल रहे थे जैसे धान की बालियां पानी में। एक मनुहार मन को कोंच रही थी, फिर भी कांपती दूरियों के बीच लगा ये दिलकश ख्याल कभी खत्म ना हो, ये दिलकश ख्याल कभी खत्म ना हो। और इसे सुनिए, खत्म हो रही हैं भाषाएं, खत्म हो रही हैं भाषाएं, जीव जंतुओं की प्रजातियां और वनस्पतियां। अब ये प्रेम है बचा अंतिम नस्ल सा।
खत्म हो रही हैं भाषाएं, जीव जंतुओं की प्रजातियां और वनस्पतियां। अब ये प्रेम है बचा अंतिम नस्ल सा, कम अज कम इसको बचा ले हम तुम, कम अज कम इसको बचा ले हम तुम। यमुना के पुलिन पर चिन्ह है हमारे प्रेम भीगे पांवों के। यमुना के पुलिन पर चिन्ह है हमारे प्रेम भीगे पांवों के। कब से ये अचल दृश्य जानता है काल, कितनी बाढ़ों के बाद भी आ बहे और जीवंत मौन में डूबे। इन्हें इंतजार है बस एक हमारे लौट आने का, इन्हें इंतजार है बस एक हमारे लौट आने का। मैं कुछ नहीं बोलता, मैं कुछ नहीं बोलता, यहां तक थरथराते अधरों से तिस पर वो पढ़ लेती है मनमोहन की भाषा, तिस पर वो पढ़ लेती है मनमोहन की भाषा। दुख तो मेरा बिना चूक, जैसे मेरा मन हो उसका अंतर्मन, जैसे मेरा मन हो उसका अंतर्मन। ये कौन सी भाषा है शब्द से परे शब्दातीत, मैं उसे कितना कम जानता हूं, मैं उसे कितना कम जानता हूं। पुरुष होना एक स्त्री होना नहीं है, पुरुष होना एक स्त्री होना नहीं है। कितनी ये नाजुकी, कितनी ये नाजुकी, रेशमी है बदन, पैरहन भी इतना रेशमी कहां। दहकते सूर्य पुष्प दमकते परी बदन में, दहकते सूर्य पुष्प दमकते परी बदन में। खुदा संवार कर ये हुस्न जो सोया अपनी आंखों में लिए, खुदा संवार के ये हुस्न जो सोया अपनी आंखों में लिए, तो जागा नहीं, तो जागा नहीं। अब लम्हा बालम्हा क्या है, अब लम्हा बालम्हा क्या है। फजा, हवा, खुशबू, ख्वाब, रंग, एहसास, पुकार। ए खुदा ये कैसी दीवानगी है, ए खुदा ये कैसी दीवानगी है। हर समत बस अब तुम ही तुम हो, हर समत बस अब तुम ही तुम हो। ये अगली कविता है। मैं इमली में था, मैं इमली में था, दांतों से काटा ज्यों ही तुमने। मैं इमली में था, दांतों से काटा ज्यों ही तुमने। एक लहर उठी और मैं अधरों पर था, एक लहर उठी और मैं अधरों पर था। चटकारों की ध्वनियों में, चटकारों की ध्वनियों में मैं ही था बार बार शरारतें करता, मैं ही था बार बार शरारतें करता। यह कविता है कि बार बार सिर धुनता हुआ सोचता हूं अक्सर, ऐ वही तो नहीं हो गया सब। बार बार सिर धुनता हुआ सोचता हूं अक्सर, ऐ वही तो नहीं हो गया सब। मसलन देखते रहने की दीवानगी, भले ही चोरी छुपे, और तुम्हें लिखने की चोरी शुदा खत, यकीनन इतनी खूबसूरत कि अपने पर ही फिदा होने का ख्याल रोज, ऐ वही तो नहीं हो गया। खुद को तुम्हारे दिल में भूलने और तुम्हें ही बार बार याद करने का ये नशा ऐसा तारी कि अपना ख्याल ना रहे, और ये ऐ वही तो नहीं हो गया। अब जैसे तुम्हारा भी चुपके चुपके ताकना, अब जैसे तुम्हारा भी चुपके चुपके ताकना, रूठना, झगड़ना, और भी अब क्या क्या बताऊं। एक प्याले एक जाम में तूफान नए नए, मां कसम ऐ वही तो नहीं हो गया। अब हर बार की तरह इस बार भी वही, अब हर बार की तरह इस बार भी वही। चलो एक तरफा गुनाह सही, मान लिया मान लिया, मेरा
ये झुकना ही है मोहब्बत और इतनी बेपरवाह। मेरा ये झुकना ही है मोहब्बत और इतनी बेपनाह कि अपनी ही बेबात की बात पर कह उठता हूं इंशाअल्लाह। वही तो नहीं हो गया सब, वही तो नहीं हो गया। ये कविता है, मदहोश परी की पलकों को मैंने पूरों से इस तरह सहलाया कि उसका स्वप्न जल न हिले तनिक भी। मदहोश परी की पलकों को मैंने पूरों से इस तरह सहलाया कि उसका स्वप्न जल न हिले तनिक भी। हाथों में गैर हाजिर चूड़ियां और पाजेब की रुंझुन अनोखी जुगलबंदी का एहसास कराती रही। जुल्फों से ढके होंठ लरज रहे थे। एक तरफ की पलक तितली के पर सरीखी हिल रही थी, एक तरफ की पलक तितली के पर सरीखी हिल रही थी। मैं था अपने को जज्ब करता, उसकी अंगुलियां कसमसाई और कब मेरी हथेली में समा गई पता न चला। मैं था अपने को जज्ब करता, उसकी अंगुलियां कसमसाई और कब मेरी हथेली में समा गई पता न चला। और भोर हो गई, और भोर हो गई। प्रेम में यातना एक सत्य है, प्रेम में यातना एक सत्य है। इसे मैंने सूक्ष्म कोशिकाओं में अनुभव किया। एक अनमन की अनबन बहुत है और धड़कनों में हलातोल एक साधारण बात। आबादी के गीत भी होंगे हर उजाड़ में, संदेह में जीवन राग के बावजूद राग कहीं बचा होगा। सभी जानते हैं आंखों की तकलीफ की बहती रहती हैं, सभी जानते हैं आंखों की तकलीफ की बहती रहती हैं। इनमें नमक है तुम्हारा, ये सिर्फ मैं जानता हूं, ये सिर्फ मैं जानता हूं। धूप शरद में क्यों हो जाती है केशों से झांकती दमकती गुनगुनी। धूप शरद में क्यों हो जाती है केशों से झांकती दमकती गुनगुनी। और बादल कैसे उतर आते हैं बेतकल्लुफ लाड़ करते शानों पर। क्यों कर आखिर दीख पड़ती है आकाश गंगा की अनोखी चमक, चेहरे पर उभरती और गुम होती। बाज दफा गोधलियों में जो रंग झरते हैं उन्हें देखा है तुम्हारी आंखों में। पलाश यूं ही तो नहीं हंसता गर्मी में, पलाश यूं ही तो नहीं हंसता गर्मी में चला आया होगा गालों पर। मैंने एवं तो नहीं सुनी होगी नदी की कलकल तुम्हारे भीतर। और यह अचंभा है कि यह सब मैंने अपने अंक में होते देखा है। ये इतना भी झूठ तो ना होगा जितना कि तुम्हें लग रहा है, जितना कि तुम्हें लग रहा है। ये अगली कविता है, मेरी देह में बोल रहा है तुम्हारा नमक। मेरी देह में बोल रहा है तुम्हारा नमक, झरता हर सांस से। तुमसे मिलने के बाद अलोना नहीं है कुछ। हवा आती है छूकर तुम्हें और मैं उड़ने लगता हूं मेघ पंखों पर सवार। हवा आती है छूकर तुम्हें और मैं उड़ने लगता हूं मेघ पंखों पर सवार। रग रग में लिए तुम्हारी नीली शिवा रुधिर धाराओं को सो जाना चाहता हूं किसी आकाश गंगा में। रग रग में लिए तुम्हारी नीली शिवा रुधिर धाराओं को सो जाना चाहता हूं किसी आकाश गंगा में, जहां दुखती पिराती धाराएं हो जाएं अदृश्य। कोई हर्ज नहीं अगर लौट ना सकूं, कोई हर्ज नहीं अगर लौट ना सकूं। इंतजार तो कर ही सकता हूं वहां, इंतजार तो कर ही सकता हूं वहां। हर पल बेचैन समुद्र में रह गुजर है मेरी। हर पल बेचैन समुद्र में रह गुजर है मेरी। चांद लहरों पर हो जाए भले ही टुकड़े टुकड़े। प्यार ऐसा कि चला आता है बेखौफ और उतर जाता है अंधेरे में।
थोड़े से उजाले को सिरजने के लिए अंधकार में डूबता रहता है चांद। थोड़े से उजाले को सिरजने के लिए अंधकार में डूबता रहता है चांद। अंधकार डूबने को जानता है, प्यार को नहीं। अंधकार डूबने को जानता है, प्यार को नहीं। ये अगली कविता है। आंखें सलोनी हुई कि कलियां किसी गुल की। आंखें सलोनी हुई कि कलियां किसी गुल की। कोई नाम इनका आज मुझे सूझता नहीं। कोई नाम इनका आज मुझे सूझता नहीं। डोले हैं कुछ ऐसे जैसे मेह की बूंदें। झपकती हैं हवा में कि झमक जाएं आंखें। डोले हैं कुछ ऐसे जैसे मेह की बूंदी। झपकती है हवा में कि झमक जाए हैं आंखें। करती हैं बेकरार कि बस चूमता रहूं। करती हैं बेकरार कि बस चूमता रहूं। और होश ना रहे दीन का मुझे। कितनी बरस चुकी हैं वैसे ही अभू तक। कितनी बरस चुकी हैं वैसे ही अभू तक। अब है यही बरकत तो फिर ये उम्र भी कम हो। अगर है यही बरकत तो फिर ये उम्र भी कम हो। अगली कविता है कि बहकर खो चुके बजरे को याद करते। किनारों पर ठिठके हम सफर हैं नए जमाने के। बहकर खो चुके बजरे को याद करते। किनारों पर ठिठके हम सफर हैं नए जमाने के। कोई तो राह मिले, कोई तो राह मिले। आंखें हैं कि बेनूर हुई जाती हैं। खुदारा कोई तो बताए कि कितना और कितना गहरा होगा अंधेरा, कितना होगा बूझ। भटकने का ये सिलसिला किस समत जाएगा। भारी भारी कदमों में ये अनजानी डगर बार बार खोती है। इस बजरे पर लिखा था 214। इस बजरे पर लिखा था 214। और उसमें अब दो हुआ एक दिल है बहता। और उसमें अब दो हुआ एक दिल है बहता। कभी कहीं तो सवार होंगे, अभी तो पैदल सफर में है। अभी तो पैदल सफर में है। न मैंने कुछ चाहा न तुमने। न मैंने कुछ चाहा न तुमने। जो चाहा वो तमन्ना ही रही। जो चाहा वो तमन्ना ही रही। ये कविता है कि दिन तो किसी तरह गुजर ही जाता है। दिन तो किसी तरह गुजर ही जाता है। रात होती है दीवार को देखता हूं। हर एक चेहरे के भीतर एक तुम हो। रात होती है दीवार को देखता हूं। हर एक चेहरे के भीतर एक तुम हो। तुम्हें देखता हूं रोता हूं। तुम्हें देखता हूं रोता हूं। रोते रोते तुम्हें देखते हुए सुबह हो जाती है। तुम्हें देखते हुए सुबह हो जाती है। ये कविता है। तेरे पानियों में सो गया हूं। तेरे पानियों में सो गया हूं। मेरे मानियों की एक सुबह तो हो। मेरे मानियों की एक सुबह तो हो। इन दिनों भीतर अजीब सा गुलगपाड़ा समझ से बाहर है। इन दिनों भीतर अजीब सा गुलगपाड़ा समझ से बाहर है। तुम शोखी में अवसाद के रंग गाढ़ा करती हो और कोमल तरलता का बहाव रोक लेती हो। एक सन्नाटा और दर्द की सांवली रिदा मेरे रंग की नुमाइश में फैल जाती है। एक सन्नाटा और दर्द की सांवली रिदा मेरे रंग की नुमाइश पर फैल जाती है। मनचाही डगर पर लौट आओ। मेरा ये रोज का रियाज काम नहीं आता। सारी तैयारी धरी रह जाती है और अजीब सी गफलत का शिकार हो जाता हूं। बावजूद इसके कि अलग तरह से सोचता हूं। बावजूद इसके कि अलग तरह से सोचता हूं। सब कुछ खो जाने के डर
की कैफियत हावी होती है, ये जानते हुए भी कि सच नहीं है। रोज कुछ कम होता हुआ खो रहा है, रोज कुछ कम होता हुआ खो रहा है। ऐसी अनहोनियां हैं जिन्हें होना ना चाहिए, ऐसी अनहोनियां हैं जिन्हें होना ना चाहिए। ये जो सूरत हाल मोहब्बत का है, लगता है दरार है अंधेरे की। मैं नहीं जान पाता जीने की बेहतर सूरतें, मैं नहीं जान पाता जीने की बेहतर सूरतें। हर पहल कदमी जो सूझबूझ से करता हूं, आलाप के सुर में खो जाता है। तुम्हारे राग में गाने के लिए, तुम्हारे राग में गाने के लिए गाते रहने से बेहतर कोई दूसरा रास्ता मुझे नजर नहीं आता। तुम्हारे राग में गाने के लिए गाते रहने से बेहतर कोई दूसरा रास्ता मुझे नजर नहीं आता। तो ये कविता है कि लगन की लौ कभी बुझती नहीं, लगन की लौ कभी बुझती नहीं, प्यार दिल को जख्म मानता कब है, प्यार दिल को जख्म मानता कब है। मैं इसे बार बार छूता हूं, मैं इसे बार बार छूता हूं और तुझे पा लेता हूं। लगन की लौ कभी बुझती नहीं, प्यार दिल को जख्म मानता कब है। मैं इसे बार बार छूता हूं और तुझे पा लेता हूं। ये कविता है, अब तो बोलचाल का आलम इतना खूबसूरत है, अब तो बोलचाल का आलम इतना खूबसूरत है कि खामोशियां बोले हैं और हम खूब सुने हैं, कि खामोशियां बोले हैं और हम खूब सुने हैं। इस कदर जिंदगी से खटपट ना होती, इस कदर जिंदगी से खटपट ना होती तो मैं उसके वास्ते उदास ना होता, दुख सुख से बेखबर होता, न चुपके चुपके रोता तन्हाई में, दिल लगाता कविता में, कुछ ना करता तो किशोरी अमोनकर को सुनता, कुछ ना करता तो किशोरी अमोनकर को सुनता, निकल कर किसी पहाड़ में फोटोग्राफी करता और खोया रहता अपने आप में। इससे अच्छा तो रोबोट होता, इससे तो अच्छा कि मैं रोबोट होता और प्रेम ना करता। प्रेम किया है कि मनुष्य हूं, प्रेम किया है कि मनुष्य हूं, मनुष्य हूं इसलिए रोता हूं, मनुष्य हूं इसलिए रोता हूं। और ये कविता है, आईने का एक और कोना दरक गया, आईने का एक और कोना दरक गया, मैं इसी की संहार में हूं, चेहरा इसी में देखता हूं। शीशा दिन ब दिन कलो होता हुआ, शीशा दिन ब दिन कलो होता हुआ है और फ्रेम की लकड़ियां झरझर, बार बार उन्हें ठीक ठाक करता हूं। इसी में उस गुम होते महबूब को हेरने के लिए बारंबार लौटता हूं, बारंबार लौटता हूं। जब नहीं रहा कोई और रास्ता, वो चला गया अंतरिक्ष में, जब नहीं रहा कोई और रास्ता वह चला गया अंतरिक्ष में। एक तारे की तरह उसी के दामन में गिरने की अजीब सनक लिए, एक तारे की तरह उसी के दामन में गिरने की अजीब सनक लिए। अगली कविता है, बहुत छोटी सी है, जो सिलसिला था दरमिया, जो सिलसिला था दरमिया, जो सिलसिला था दरमिया, वो सिलसिला दरमिया नहीं है, वो सिलसिला दरमिया नहीं है। ये बेदिली, ये रंजो गम, ये बारिश आंसुओं की, ये बेदिली,
ये रंजो गम, ये बारिश आंसुओं की, खो गई इस दौर में खुश लफ्ज आवाज भी। मैं यहां बैठा हूं, मैं यहां बैठा हूं तब तक, मैं यहां बैठा हूं तब तक कि कांपते लब फिर न गाने लगें, कि कांपते लब फिर गाने न लगें। तुक इस जिंदगी में, तुक इस दुनिया में, तुक जिंदगी है। तुक इस दुनिया में, तुक जिंदगी है। तुक तुम हो, तुक मैं हूं। तुक तुम हो, तुक मैं हूं। तुक प्यार कर लो, तुक प्यार कर लो। अपने हाल पर छोड़ देने की जिद थी उसकी, अपने हाल पर छोड़ देने की जिद थी उसकी। फिर ना छोड़े पैरों के निशान, अब कोई है जो सारी रात एक ही गाना गाता है। अब कोई है जो सारी रात एक ही गाना गाता है, और गाते गाते सुबह पत्थर हो जाता है, और गाते गाते सुबह पत्थर हो जाता है। तो इस तरह मित्रों मैंने कुछ कविताएं आपको सुनाई, एक दो और सुनाता हूं। न चलती है न खत्म होती है बिन तुम्हारे ये जिंदगी, न चलती है न खत्म होती है बिन तुम्हारे ये जिंदगी। कभी तुम्हारी तरह खिलखिलाने लगती है, और अगले पल किसी बात पर रूठने बिसरने लगती है। मैं मानो पलकों में से संभाले तुम्हें निहारता हूं, मैं पलकों में लिए इसे संभालता हूं तुम्हारे लिए। और टपक पड़ता है तब तक मेरी बाईं आंख का आंसू तुम्हारी दाहिनी पलक से, मेरी बाईं आंख का आंसू तुम्हारी दाहिनी पलक से। तो मित्रों मैंने काफी कविताएं सुना दी, ये अंतिम सुना रहा हूं। तुम आज भी मिली तो लरसती लौ की तरह, तुम आज भी मिली तो लरसती लौ की तरह। मेरे हाथों ने यकबयक तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया एकाएक। तुम आज भी मिली तो लरसती लौ की तरह, मेरे हाथों ने यकबयक तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया एकाएक। इस लौ में से निकलेगा उजाला एक दिन तुम्हारे भीतर से, इस लौ में से निकलेगा उजाला एक दिन तुम्हारे भीतर से। तब तक हर तूफान के बीच मैं इसे बुझने ना दूंगा, मैं इसे बुझने ना दूंगा। तो मित्रों इस तरह से ये लगभग 50 मिनट आपके साथ बातचीत हुई, मैंने कुछ कविताएं सुनाई। उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। और अर्पण कुमार जी, आपने आज का ये दिन मुहैया कराया कि हम लोग आपस में बात कर सकें, और इस भागती दौड़ती जिंदगी के बीच जो कुछ छूट रहा है उसे पाने की कोशिश करें। हम जिंदगी भर प्रेम के पीछे होते हैं, प्रेम के भीतर होते हैं, और प्रेम में ही अपने इस जीवन का एक अर्थ ढूंढते हैं। आप सब अब अपनी अपनी तरफ से ऐसा कोई अर्थ ढूंढ रहे होंगे। जैसा मैंने कहा कि प्रेम के कई रूप होते हैं, किसी एक रूप में आप इसे बचाने की कोशिश करें तो मुझे लगता है वो इस दुनिया को बचाना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत मुबारक हो। हाँ वो